हेलो दोस्तों, अस्सलाम वालेकुम। आप लोगों का स्वागत है हमारे यूट्यूब चैनल पर। और काफ़ी दिन हो गया मैंने वीडियो नहीं डाला था दोस्तों, तो आज हमारे पास टाइम है तो हम सोचे आप लोगों के लिए वीडियो बना लिया जाए। और इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं एक साउंड के बारे में दोस्तों, जो क्या आमतौर पर आती नहीं है और जब आती है तो आपको समझ में नहीं आएगी कि किस चीज़ का साउंड है दोस्तों। तो आइए देखते हैं इस वीडियो में। तो ये देखिए, ये हमारे पास एक थंडरबर्ड है 350X। इसमें देखिए कुछ इस तरह की आवाज़ आ रही है, आप सुन सकते हैं। तो ये आवाज़ चूं चूं की आ रही है दोस्तों, और बहुत इरिटेट कर रही है। जब गाड़ी चला रहे हैं या हम पिकअप लेते हैं तब ऐसी साउंड आए। ये देखिए, आपने सुना ही होगा कि ये कितना इरिटेटिंग वाली साउंड है और समझ में नहीं आता दोस्तों कि किस चीज़ से आ रही है साउंड। तो ये देखिए, ये टैंक से प्रॉब्लम है दोस्तों। और क्योंकि हमने बाकी चीज़ें चेक कर ली हैं, और आमतौर पर क्या होता है कि हम परेशान हो जाते हैं कि किस चीज़ का साउंड है। ये देखिए, आप सुन सकते हैं, ये साउंड यहाँ से ही आ रहा है दोस्तों, टैंक के पास में से। तो हमारे पास दूसरी गाड़ी है जिसमें ऐसा प्रॉब्लम आया दोस्तों। और ये देखिए, आपने सुन लिया होगा। तो अब हम सिंपली क्या करेंगे, इसका जो प्रॉब्लम क्या है दोस्तों, इसका जो चेसी फ्रेम है वो तो प्रॉपर है, बट जो इसका देखिए टैंक का जो शेप है वो प्रॉपर तरीके से नहीं है। ये देखिए, आप अंदर देख सकते हैं कितना गैप है, जिसकी वजह से ये प्रॉब्लम हो रहा है। क्योंकि हमारी टैंक प्रॉपर तरीके से बैठी नहीं है और जिसकी वजह से ऐसा प्रॉब्लम हो रहा है। तो ये क्या प्रॉब्लम है कि जो हमारी टैंक है वो प्रॉपर तरीके से मैन्युफैक्चर नहीं हुई दोस्तों, और उसका जो शेप है प्रॉपर तरीके से दिया नहीं गया, जिसकी वजह से ऐसा प्रॉब्लम आ रहा है। तो अभी हम क्या करेंगे, टैंक को निकालेंगे और इसको प्रॉपर तरीके से बिठाएंगे। और अगर कुछ गैप है तो उसमें क्या करेंगे हम, वो भी आपको दिखाते हैं कि क्या कर सकते हैं आप। इसको शॉर्टकट में आप पढ़ा सकते हैं, ज़्यादा कुछ इसमें प्रॉब्लम नहीं है दोस्तों। अगर टाँकी आपकी देखिए ऐसा गैप आता है तो आप उसमें क्या कीजिए, एक ट्यूब का टुकड़ा लीजिए और देखिए इस तरफ लगा दीजिए, ताकि क्या हो कि आपका जो टैंक है वो प्रॉपर तरीके से फिट हो जाए। क्योंकि हम ये पूरा टैंक तो नहीं रिप्लेस कर सकते हैं। अगर मैन्युफैक्चरिंग फॉल्ट है तो आप उस वक्त अगर आपको पता चल जाए कि हाँ आपकी गाड़ी में प्रॉब्लम है, तब तो आप उसे चेंज कर सकते हैं। बट अगर आपको बाद में पता चले, 1-2 साल बाद में ऐसा प्रॉब्लम होती है, तो आपको क्या होगा कि आप इसे चेंज करने जाएंगे तो आपके खामखा पैसे बहुत सारे चले जाएंगे। तो देखिए, ये छोटा सा देखिए प्रॉब्लम था, बट अभी देखिए सॉल्व हो गया दोस्तों। तो आप लोगों को ये छोटी सी इन्फॉर्मेशन कैसी लगी मुझे कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा दोस्तों। अगर आप लोगों को ये इन्फॉर्मेशन पसंद आई हो तो इसे लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और सब्सक्राइब कीजिए। थैंक्स फॉर वॉचिंग दोस्तों, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। तब तक के लिए अल्लाह हाफ़िज़, टेक केयर, गुड बाय। अपना और अपनी फैमिली का ख्याल रखिए, कीप स्माइल, ऑलवेज बी हैप्पी दोस्तों। और कोई भी क्वेरी हो तो आप हमें कमेंट बॉक्स में पूछ सकते हैं। अल्लाह हाफ़िज़, टेक केयर, गुड बाय।